लगी मेरी नौकरी, रैपिंग तो मैंने भी लिख करी, मुझसे जो लड़े तेरी गंदी सोच मैंने उसको तो चारों खाने चित करी। भले नहीं लगी मेरी नौकरी, रैपिंग तो मैंने भी लिख करी, मुझसे जो लड़े तेरी गंदी सोच मैंने उसको तो चारों खाने चित करी। जाए ना दिमाग में वो वक्ता नहीं, किसी भी माहौल में मैं बकता नहीं, वही सब करके आज दिखा रहा सोच जो मैं कर सकता नहीं। कर दिया वही बात बहुत सही, धोनी जब लेता है DRS होता ना गलत मैं भी उसकी तरह, मेरे स्टॉक बड़े हाई लाइक MRF। खर्च करूँ सही पर कम मेरी मनी, और सही करूंगा जो बनूंगा मैं धनी। पार्ट टाइम जॉब वाली लाइफ नहीं बनी, पर अब यही है दैट्स नॉट फनी, दैट्स नॉट फनी फॉर एवरीवन, दैट्स नॉट फनी फॉर एनीवन। चिल करूं पर अभी है नहीं मन, फ्लो करूं सोच मैं तो बन बाय बन, एक करता मैं तेरा भला बनता मैं तेरा